ये मियाँ मिट्ठू है, इसे देख लो। ये सारा दिन मिर्चें ही खाता है, बाजरा वगैरह खा लेता है, टमाटर डाल देते हैं कभी कभी। ये देखें, ये हरी मिर्च है। बहुत जल्दी ये भागे। इनकी एजमात 40,000 पर निकालता ये देखो मोबाइल कितना ना कौन जो मोबाइल रखता है हाँ होगा देख जितना आने नहीं पड़ेगा इतना कितनी मिनट बनाऊँ जाए तो बैलेंस चेक कराने के लिए क्या मिलाना पड़ेगा।